आराध्या, आपको कोई दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। आराध्या जी, कोई आपको दिल से याद करता है, कृपया अपना फ़ोन उठा लें। आराध्या मेरी जान, आई लव यू, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। ना जाने आराध्या, आपको कौन याद कर रहा है, आपका फ़ोन कब से बज रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। कैसा लगा आपको आराध्या नाम का रिंगटोन? तो अपने नाम को भी बताइएगा कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं नई वीडियो के साथ।